हरदोई कछोना नगर वासियों की समस्याओं को ध्यान में रखते हुए जिलाधिकारी मंगला प्रसाद सिंह ने बृहस्पतिवार को रेलवे क्रॉसिंग का स्थलीय निरीक्षण किया। उन्होंने नगर वासियों की समस्या को रेल मंत्रालय में प्रेषित करने की बात कही। लखनऊ पलिया हाईवे एनएच 731 का निर्माण कार्य अंतिम चरण पर है, जिसमें कछोना में बालामऊ जंक्शन से कानपुर ब्रांच लाइन पर गेट नंबर 96A पर ओवरब्रिज बन गया। ये ओवरब्रिज बनने से गेट नंबर 96 बंद होने की संभावना है, जिससे नगरवासी सहित क्षेत्रवासियों को छात्र छात्राओं को काफी असुविधा होगी। पुल के ऊपर गुजरने से कई किलोमीटर का चक्कर लगाना पड़ेगा। जनजीवन प्रभावित होगा। बृहस्पतिवार को रेलवे फाटक के पास कछोना के नगर अध्यक्ष राधा रमन शुक्ला उर्फ पंकज व गणमान्य नागरिक उपस्थित रहे।